आज पाणीपाग नहीं आसी बड़ अपडेट। बंगोपसागर में गभीर अवपात, भीषण वर्षा पर 7 जिला को रेड वार्निंग जारी। पश्चिम केंद्रीय बंगोपसागर में सक्रिय रही गभीर अवपात। आज राति यह गभीर अवपात भाव ओडिशा और आंध्र प्रदेश उपकूल अतिक्रम करिवो। गोपालपुर पारादीप मध्य अतिक्रम करिवो। उपकूल अतिक्रम कला बेले पवनर बेग घंटा प्रति 55 ରୁ 65 किलोमीटर रहिबो। झटका पवन बेग 75 किलोमीटर रहीपे। गभीर अवपात प्रभाव में भीषण वर्षा पर 7 जिला को रेड वार्निंग जारी होईछि। जिलागुड़िक है कोरापुट, कलाहांडी, कंधमाल, रायगड़ा, गजपति, गंजाम और पुरी जिला पर रेड वार्निंग जारी करिछि आईएमडी। सेहीपरि 16 जिला को ऑरेंज वार्निंग जारी करा जाइछि। उत्तर ओडिशा, उपकूल ओडिशा और आभ्यंतरण ओडिशा रे 16 जिला को ऑरेंज वार्निंग जारी होईछि। प्रबल वर्षा संभावना थिबा 7 जिला को दिया जाइछि येलो अलर्ट। पूरा राज्य रे भीषण वर्षिबो। सेहीपरि आज प्रबल वर्षा संभावना थिबा केन्दुझर, मयूरभंज, झारसुगुड़ा और बरगढ़ को दिया जाइछि येलो वार्निंग।